तो दोस्तों ये है अनबॉक्सिंग वीडियो जो मैंने अभी जो कीबोर्ड मैंने ख़रीदा है उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो है दोस्तों ये। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैंने जो कीबोर्ड ख़रीदा था उसकी प्राइस क्या थी एंड उसका जो वेट है वो सब कुछ इस वीडियो में आएगा। और जो मेरा रूम जो सेटअप है वो पहले कैसे था और अब कीबोर्ड आने के बाद मैंने कैसे अपने रूम सेटअप को एडजस्ट किया दोस्तों, उसका भी रिव्यू मैं आज आपको दूंगा। दोस्तों चलिए देखते हैं कि कैसा है मेरा रूम सेटअप। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। एंड गाइस जो मेरा पहले जो सेटअप था वो कुछ इस प्रकार का था और जो दोस्तों अब मेरा सेटअप है वो आपको मैं वीडियो के द्वारा बता दूंगा किस प्रकार का मेरा सेटअप है अब जो मैंने कीबोर्ड खरीदा उसके बाद। तो पहले कीबोर्ड का रिव्यू कर लेते हैं, अनबॉक्सिंग कर लेते हैं कीबोर्ड की और बाद में देखते हैं रूम का सेटअप। ये टाइम है दोस्तों अनबॉक्सिंग का। और दोस्तों हमारे यहाँ अनबॉक्सिंग के समय पटाखे फोड़े जाते हैं, खुशियाँ मनाई जाती है दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कीबोर्ड मैंने अभी अभी परचेस किया है। तो इसका करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं अभी कैसा है ये कीबोर्ड। मैंने भी अभी तक देखा नहीं है तो चलिए देखते हैं। गाइस मैं इसकी जो पॉलीथीन है उसको हटा देता हूँ। ये लो गाइस, तो देखिए कुछ इस प्रकार का है, यूएसबी केबल का है, ये वायरलेस नहीं है दोस्तों, नॉन वायरलेस मेरा ये कीबोर्ड है। और ये काफ़ी हल्का है और गाइस और कुछ नहीं है इसमें। और मुझे क्या होता है कि ऐसे लैपटॉप में जो मैं करता हूँ टाइपिंग उसमें थोड़ी टाइम लगता था तो मैंने इस कीबोर्ड को परचेज़ किया है दोस्तों। मैं इसको आपको चला कर भी बताऊँगा दोस्तों। तो पहले मैं कर लेता हूँ सेटअप। और मेरा जो मेरा रूम का सेटअप है वो कुछ इस प्रकार का है। एंड जो अभी जो सेटअप है वो मैं इसे थोड़ा चेंज कर देता हूँ और बाद में देखते हैं कैसा सेटअप है मेरे रूम का। एंड गाइस तो देखा आपने कि मेरा सेटअप टूर अब कैसे सेटअप टूर मेरा अब कैसा है, मेरा ब्रेंच कैसी है, कैसे मेरा लैपटॉप का सेटअप किया है मैंने। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं ऐसी अनबॉक्सिंग की और मेरे जो रूम सेटअप है उसकी वीडियो में लाता रहता हूँ दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।